क्या है? मानव का मतलब है जब हम न्याय में जीना सीख जाते हैं तो मानव है, जब न्याय और धर्म के साथ जीना सीख जाते हैं तो हम देव मानव है, न्याय धर्म सत्य तीनों के साथ जीना सीख जाते हैं तो हम जो है दिव्य मानव। उसी तरीके से जब हमारे अंदर जो है दीनता वीनता और दाता का स्वभाव है ना, उस स्थिति में हम जो है मानव है, और इसके बाद दीनता वीनता और दाता लास्ट में लिखे हैं जैसे है कहीं भी
ਜਾਂ ਦੇ ਜੋ ਸਪਰਦੇ ਸੈਂ ਹਾਈ ਸਪੇ ਬਾਤ ਸੇ ਬਾਤ ਸੈਂ ਇਹ ਸਾਥ ਤੋਂ ਸੰਬੰਧ ਹੋ ਗਏ ਸਰ ਜਿਵੇਂ ਇਨ ਸੰਬੰਧੋਂ ਮੇਂ ਕਿਸੇ ਆਦਮੀ ਕੋ ਇਹ ਨਾਮ ਨਹੀਂ ਸਭ ਸੰਬੰਧੋਂ ਮੇਂ ਜਿੰਦਾ ਹੈ ਇਸ ਸੰਬੰਧੋਂ ਮੇਂ ਨਿਆਂ ਔਰ ਇਹ ਹੋ ਗਿਆ ਮਾਨ ਉਸਕੇ ਬਾਅਦ ਨਿਆਂ ਔਰ ਧਰਮ ਕੇ ਸਾਥ ਕੋਈ ਜੀ ਰਿਹਾ ਹੈ ਉਹ ਹੋ ਗਿਆ ਦੇਵ ਮਾਨ ਨਿਆਂ ਧਰਮ ਔਰ ਸੱਤੇ ਇਹ ਸਾਥ ਜੀ ਰਿਹਾ ਹੈ ਤੋ ਦੇਵ ਮਾਨ ਤੋ ਇਹ ਬੇਸਿਕਲੀ ਜੀਵਨ ਮੇਂ ਜੋ ਤੁਲਨ ਕੀ ਜੋ ਦੂਸਰੀ ਜਿਸਕੋ ਬੋਲਦੇ ਕਿ ਦ੍ਰਿਸ਼ਟੀ ਉਸੀ ਮੇਂ ਚੇਂਜ ਹੁਆ ਉਸੀ ਮੇਂ ਚੇਂਜ ਐਸੀ ਕਿ ਉਸਮੇਂ ਚੇਂਜ ਹੁਆ ਇਹ ਵੀ ਹੋ ਗਿਆ ਅਭੀ ਉਸਕੇ ਸਾਥ ਮੇਂ ਆਪ ਨੇ ਇਹ ਬਤਾਇਆ ਦਇਆ ਕਿਰਪਾ ਕਰਮਨ ਔਰ ਵਿਦਤਾ ਵਿਦਤਾ ਕੀ ਹੋ ਗਿਆ ਤੋ ਇਹ ਜੋ ਹੈ ਇਸਕੋ ਫਿਰ ਇਸਕੇ ਸਾਥ ਫੁੱਲ ਦੀ ਦ੍ਰਿਸ਼ਟੀ ਉਸਕੇ ਸਾਥ ਕੈਸੇ ਜੋੜ ਧਰਮ ਨਿਸ਼ਚਿਤ ਹੋ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਸੰਬੰਧੋਂ ਮੈਂ ਇੱਕ ਦੂਸਰੇ ਕੋ ਸਮਝਦਾਰ ਬਣਾਉਣੇ ਕੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰਦੇ ਹੈ ਇਸੀ ਕਾ ਨਾਮ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਵਸਤੂ ਉਪਲਬਧ ਕਰਾਉਣੇ ਦਾ ਮਤਲਬ ਸਮਝਦਾਰੀ ਦੀ ਗੱਲ ਹੈ ਸਮਝਦਾਰ ਆਦਮੀ ਜਿੰਨਾ ਸਿੱਖ ਜਾਏ ਇਸਕੋ ਕੋਈ ਦੋ ਹੀ ਕਾਰਨਾਮ ਹੈ ਨਾ ਇੱਕ ਕਾਰਨਾਮ ਹੈ ਸਮਝਦਾਰ ਬਣਾ ਔਰ ਦੂਸਰਾ ਹੁੰਦਾ ਸਮਝਦਾਰੀ ਮੈਂ ਜੀਣਾ ਸਮਝਦਾਰ ਬਣਾਉਣੇ ਦੀ ਜੋ ਕ੍ਰਿਆ ਹੈ ਨਾ ਉਹ ਦਇਆ ਤਰੀਕੇ ਜਿਸ ਮਾਨੀ ਜੀ ਮੈਂ ਅੱਛੇ ਸੇ ਜੀ ਗਿਆ ਅੱਛੇ ਸੇ ਜੀ ਰਹਾ ਹੂੰ ਅਬ ਮੁਝੇ ਕੋਈ ਤਕਲੀਫ ਨਹੀਂ ਹੈ ਨਾ ਤੋ ਯਦੀ ਮੈਂ ਕਿਸੀ ਕੋ ਸਮਝਦਾਰ ਬਣਾਉਣੇ ਕੇ ਲਿਏ ਸ਼ਰਮ ਕਰਤਾ ਹੂੰ ਇਹ ਦਇਆ ਕੇ ਕਾਰਨ ਫਿਰ ਮੰਨ ਲਓ ਕੋਈ ਸਮਝਦਾਰ ਵਿਅਕਤੀ ਹੈ ਮੈਂ ਜੀਣਾ ਜਾਣਦਾ ਹੂੰ ਮੈਨੂੰ ਜੀਣਾ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦਾ ਮੈਂ ਉਸਕੋ ਜੀਣੇ ਸਿਖਾਣੇ ਜੀਣੇ ਮੈਂ ਮਦਦ ਕਰਨਾ ਠੀਕ ਕਰਵਾ ਉਦਾਰਤਾ ਦਾ ਮਤਲਬ ਹੈ ਕਿਸੀ ਕੇ ਪਾਸ ਕੋਈ ਵਸਤੂ ਦੀ ਕਮੀ ਹੈ ਕੋਈ ਨਾ ਸਮਝ ਰੱਖਣ ਸੰਬੰਧੀ ਉਸਕੋ ਮੈਂ ਉਪਲਬਧ ਕਰਾ ਲੇਕਿਨ ਉਸਮੇ ਕੋਈ ਪ੍ਰਤੀਫਲ ਕੀ ਅਪੇਕਸ਼ਾ ਨਹੀਂ ਹੈ ਉਹ ਉਦਾਰਤ ਯਦਿ ਉਸਮੇ ਕੋਈ ਪ੍ਰਤੀਫਲ ਹੈ ਕਿ ਮੇਰਾ ਨਾਮ ਹੋ ਜਾਏਗਾ ਮੇਰੇ ਪਦ ਮਿਲ ਜਾਏਗਾ ਹੈ ਨਾ ਜਾਂ ਕੁਛ ਹੋ ਜਾਏਗਾ ਇਨਸੈਂਟਿਵ ਮਿਲ ਜਾਏਗਾ ਤਾਂ ਉਹ ਉਦਾਰਤ ਨਹੀਂ ਪ੍ਰਤੀਫਲ ਕੀ ਜੋ ਸਮਾਜ ਵਿਵਹਾਰ ਹੋਤਾ ਹੈ ਉਸਮੇ ਪ੍ਰਤੀਫਲ ਕੀ ਅਪੇਕਸ਼ਾ ਕੇ ਬਿਨਾਂ ਵੀ ਲੋਕ ਕੰਮ ਕਰਤੇ ਉਹ ਉਦਾਰਤਾ ਬਸ ਕਰਤੇ ਇਹ ਉਦਾਰਤਾ ਹੈ ਇਹ ਧੀਰੇ ਧੀਰੇ ਵਿਕਸਿਤ ਹੋਤੀ ਚਲੀ ਜਾਤੀ ਮਾਨਵ ਮੇਂ ਹਾਂ ਇਸਕੇ ਬਾਅਦ ਕਿਆ ਹੋਤਾ ਹੈ ਕਿ ਜਬ ਮਾਨਵ ਸਮਾਜ ਪ੍ਰਕਿਰਤੀ ਕੇ ਸਾਥ ਭਾਗੀਦਾਰੀ ਕੋ ਸਿੱਖਦਾ ਹੈ ਅਭੀ ਮਾਨਵ ਸਮਾਜ ਜੋ ਹੈ ਨਾ ਪ੍ਰਕਿਰਤੀ ਕੇ ਸਾਥ ਭਾਗੀਦਾਰੀ ਨਹੀਂ ਕਰ ਰਹਾ ਹੈ ਉਸਕੇ ਕਾਰਨ ਸੇ ਪ੍ਰਾਕ੍ਰਿਤਿਕ ਅਸੰਤੁਲਨ ਪੈਦਾ ਹੋ ਔਰ ਉਸਕਾ ਪ੍ਰਭਾਵ ਆ ਰਿਹਾ ਹੈ ਲੋਕ ਦੇ ਰੂਪ ਮੇਂ ਜਾਂ ਅਨਿਰ ਅਨਿਰ ਤਰੀਕੇ ਸੇ ਤਾਪ ਕੇ ਅਸੰਤੁਲਨ ਕੇ ਰੂਪ ਮੇਂ ਉਤਪਾਦਨ ਮੇਂ ਬਾਧਾ ਕੇ ਰੂਪ ਮੇਂ ਹੈ ਨਾ ਪਾਣੀ ਕੀ ਕਮੀ ਕੇ ਰੂਪ ਮੇਂ ਪ੍ਰਦੂਸ਼ਣ ਕੇ ਰੂਪ ਮੇਂ ਇਹ ਸਭ ਆ ਯਦਿ ਅੰਤਰਮਨ ਹਮਾਰਾ ਠੀਕ ਹੈ ਤੋ ਵੀ ਸਰੀਰ ਕੇ ਉਪਰ ਪ੍ਰਭਾਵ ਪੜੇਗਾ ਹੈ ਨਾ ਤੋ ਇਸ ਲਈ ਯਦਿ ਪ੍ਰਥਵੀ ਪੇ ਲੋਕ ਨਿਆਂ ਕੇ ਸਾਥ ਅਧਰਮ ਪੂਰਵਕ ਨਹੀਂ ਜੀਤੇ ਹੈ ਤੋ ਸਰੀਰ ਰੂਪ ਨਹੀਂ ਹੋ ਸਕਤਾ ਹੈ ਵਿਵਸਥਾ ਗੜਬੜ ਹੋਗੀ ਤੋ ਉਸਕਾ ਪ੍ਰਭਾਵ ਜੋ ਹੈ ਹੋ ਸਕਤਾ ਹੈ ਪ੍ਰਥਵੀ ਪੇ ਜੀਵਨ ਖਤਮ ਹੋ ਜਾਏ ਆਦਮੀ ਕੋ ਕੋਈ ਤਕਲੀਫ ਨਹੀਂ ਹੈ ਜੈਸੇ ਅਭੀ ਯੁੱਧ ਕੀ ਸਥਿਤੀ ਬਣੀ ਰਹਿੰਦੀ ਹੈ ਲੇਕਿਨ ਹਮਕੋ ਕੋਈ ਤਕਲੀਫ ਨਹੀਂ ਹਮਕੋ ਕਿਆ ਤਕਲੀਫ ਲੋਕ ਲੜ ਰਹੇ ਉਨਕੋ ਤਕਲੀਫ ਹੋਗੀ ਤੋ ਹਮ ਤੋ ਆਪਣੇ ਤਰੀਕੇ ਸੇ ਜੀਤੇ ਰਹੇ ਹੈ ਲੇਕਿਨ ਯਦਿ ਯੁੱਧ ਬੜ ਜਾਏ ਤੋ ਹਮ ਤਕਲੀਫ ਮੇਂ ਆ ਸਕਤੇ ਹੈ ਤੋ ਵੈਸੇ ਹੀ ਪ੍ਰਦੂਸ਼ਣ ਬੜ ਜਾਏ ਤੋ ਹਮ ਤਕਲੀਫ ਮੇਂ ਆ ਸਕਤੇ ਮਾਨਵ ਜਾਤੀ ਤਕਲੀਫ ਮੇਂ ਆ ਸਕਤੇ ਹੈ ਇਸ ਲਈ ਧਰਮ ਕਾ ਧਰਮ ਇਸ ਲਈ ਹੈ ਕਿ ਤਾਂ ਕਿ ਧਰਤੀ ਠੀਕ ਰਹੇ ਦੂਸਰੀ ਬਾਤ ਹੈ ਕਿ ਹਮਾਰੇ ਅੰਦਰ ਜੋ ਵੀ ਮੂਲ ਹੋਤੇ ਹੈ
वनस्पति संसार और जीव संसार और बाकी संसार के साथ ठीक से नहीं जीते तो भी हम अपने को पूरा प्रमाणित नहीं कर पाते। जैसे हम कहें कि हम आदमी एक दूसरे को मार के तो नहीं खा रहे लेकिन दूसरे जानवरों को मार के खा रहा है ना, तो उसमें हिंसा ही रहेगी, अहिंसा प्रमाणित नहीं होगी है ना। यदि हम अपने को बचाए रखने के लिए वनस्पति संसार को नष्ट कर रहे हैं, वनस्पति संसार को नष्ट करने से प्राकृतिक वातावरण प्रभावित होता है, तो हम व्यवस्था में जीते हैं, संतुलन नियंत्रण में जीते हैं, सिद्ध नहीं होते। तो पहली जो आवश्यकता है कि हम स्वयं में समझदार हो जाए है ना, हम परस्परता में न्याय से जी, ये पहली आवश्यकता, क्योंकि ये ठीक होगा तो हम प्रकृति के साथ भागीदारी कर पाएंगे, ये ठीक नहीं हुआ तो मानव प्रकृति के साथ भागीदारी कर नहीं पाएगा, क्योंकि कुछ लोग प्रकृति की भागीदारी करेंगे और कुछ लोग उसके विरोध में काम करेंगे, तो उससे असंतुलन बनेगा। कुछ लोग अच्छा काम करेंगे, जैसे अभी भी कुछ लोग प्रदूषण रोकने में, पर्यावरण संरक्षण में काम करते हैं, और उससे ज्यादा लोग अभी क्योंकि पेड़ काटने पड़े, तो हम जितना दोहन करते हैं वनस्पति संसार का, यदि उतना ही वनस्पति संसार को बनाए रखते हैं या उससे संवर्धन करते हैं तो हम भागीदारी करते हैं, और उस भागीदारी से मानव के लिए वातावरण के लिए है ना सहयोग मिलता है। तो मानव के शरीर के लिए अच्छा वातावरण चाहिए है ना, और वैसे ही खेती के लिए पेड़ के लिए इसके लिए भी चाहिए, प्रदूषण ज्यादा पड़ता है, पेड़ पौधों को भी दिक्कत होती है, जीव जानवरों को भी होती है, और जीव जानवरों का पेड़ पौधों का है ना विकास में सहयोग देता है। मानव का जो विकसित शरीर जो बनाया है वो पेड़ पौधों ने जो श्रम किया और जो जीव संसार ने श्रम किया उससे मानव का मेधस जो है वो विकसित हुआ है। तो संसार के प्रति कृतज्ञता भी तो होना चाहिए मानव, अभी हम लोग कृतज्ञता विधि से नहीं रहे हैं ना, क्योंकि हम ये मानते हैं कि वो तो कोई बात नहीं है, तो कोई जीवन नहीं है, ये नहीं, फिर भी हम यदि प्यार से जीते हैं तो हमको हर चीज से प्यार से जीना आना चाहिए। हम जिन भी चीजों का उपयोग चाहे वो भौतिक हो, रासायनिक हो, वनस्पति हो, जीव जंतु हो, उनके साथ भी तो प्यार समन्वय होना चाहिए, नहीं तो केवल मानव के साथ है तो प्यार एक मान्यता है, क्योंकि जो आदमी प्यार में जिएगा वो निरंतरता में रहेगा और सर्व के साथ रहेगा। यदि प्यार में कोई च्वाइस नहीं, प्रेम में कोई च्वाइस नहीं, प्रेम का मतलब है दया कृपा करुणा की संयुक्त अभिव्यक्ति है ना, प्रेम का मतलब है समग्र व्यवस्था में जीते हुए, स्वतंत्रता में जीते हुए, समग्र व्यवस्था में भागीदारी करते हुए जीना, ये जो भागीदारी है यही प्रेम का प्रमाण है। जैसे कोई बच्चे कोई पिता अपने माता अपने बच्चों से प्रेम करती है ना, तो उसके विकास जागृति में सहयोग करती है, यही प्रेम का प्रमाण है। हम किसी मित्र से प्रेम करते हैं या अपने गाँव से प्रेम करते हैं, गाँव के विकास जागृति में सहयोग करते हैं तो गाँव से प्रेम करते हैं, राष्ट्र से प्रेम करते हैं तो राष्ट्र के विकास जागृति में मदद करते हैं, वहाँ की व्यवस्था को बनाए रखने में मदद करते हैं, तो हम कह सकते हैं राष्ट्र से प्रेम करते हैं। तो यदि प्रेम जो जिसको हम पूर्ण प्रेम करें, जिसके अंदर पूर्ण प्रेम होगा है ना, वो पूरे अस्तित्व के साथ प्रेममय होगा, तो उसमें च्वाइस नहीं है, इसीलिए धर्म की बात आती है, इसीलिए सत्य की बात आती है ना। यदि हम प्रकृति में जो व्यवस्था है, जो परमाणु में जो व्यवस्था है, प्राण कोशिकाओं में जो व्यवस्था है, वातावरण में जो व्यवस्था है, यदि इन व्यवस्थाओं का शोषण करते हैं या इनमें अव्यवस्था करके हम अपनी आवश्यकता पूरी करते हैं, जैसे हम अभी परमाणु बिजली पैदा कर रहे हैं, तो परमाणुओं में डिसऑर्डर करके हम बिजली पैदा कर सकते हैं, उससे रेडियो एक्टिविटी पैदा होती है, और रेडियो एक्टिविटी का को बचाने की क्षमता हमारे जीवन काल में, हमने अपने जीवन काल के लिए बिजली का उपयोग किया और इससे जो प्रदूषण फैला है वो 1000 साल में बचेगा है ना, तो हमने आने वाली कितनी जनरेशन के लिए समस्या बना दी है ना,
इसीलिए सत्य के साथ मानव समाज को जीना पड़ता है, है ना। जो व्यवस्था है उसको पहचान के उसको भागीदारी करके जीना। जैसे हम लोग जो भी खाते चले आए, जैसे शुद्ध घी खाते हैं, हम लोग 5-7 हजार साल से शुद्ध घी खा रहे हैं, और हमारी परंपरा में शुद्ध घी खाने का अध्ययन है, उसकी समझ है और उसके लाभ पता है, कितना खाना चाहिए, कैसे बनाना चाहिए, उसकी एक अंडरस्टैंडिंग, एक समझ है। अब यदि हम शुद्ध घी के अंदर के जो परमाणविक संरचना, अणु संरचना है, उसमें जाके कोई परिवर्तन कर देते हैं, तो वो दिखेगा तो शुद्ध घी जैसा, गंध भी शुद्ध घी जैसी आ सकती है ना, लेकिन उसका जो उसकी जो गुणवत्ता है वो बदल सकती है। हो सकता है वो जहर बन जाए, हो सकता है वो आपके किसी शरीर के अंग में जाकर नुकसान करे, है ना, क्योंकि उसका गुण बदल गया है, अब वो शुद्ध ही नहीं है, कुछ और हो गया है। ये जो भी हम जेनेटिक करते हैं या जेनेटिक जीन्स में चेंज करते हैं या परमाणु ये बीजों के अंदर जाके जो हम परिवर्तन कर रहे हैं, उससे फल तो वैसे ही पैदा हो, परंतु हमको उस फल के प्रभाव का अध्ययन नहीं है मानव परंपरा। हो सकता अच्छा भी हो जाए, लेकिन यदि अच्छा नहीं हुआ तो इस बात का पता हो सकता है कि एक जनरेशन के बाद पता चले, दो जनरेशन के बाद पता चले, तीन जनरेशन के बाद पता चले, है ना। तो अभी जैसे हम लोग गेहूँ खाते हैं, चावल खाते हैं, दाल खाते हैं, बिना चिंता के खाते हैं, उनको विश्वास है मानव परंपरा में इसका अध्ययन है, ये पीढ़ी दर पीढ़ी खाते हुए हम स्वस्थ रहते हैं और भी प्रोडक्टिव प्रोसेस बनी रहती है ना, प्रजनन क्षमता बनी रहती है। मान लीजिए हम टर्मिनेटेड सीड खा रहे हैं जिसका जीन खत्म कर दिया, हो सकता है एक जनरेशन या दो जनरेशन के बाद प्रोडक्टिविटी कम हो जाए, फर्टिलिटी कम हो जाए, है ना, तो उससे मानव परंपरा आपकी खत्म हो जाएगी, है ना। या जैसे मान लो आज हम लोग चिंता करते हैं कि बीज का संकट पैदा हो जाए, जो भी हमारे ट्रेडिशनल बीज थे वो खत्म होते जा रहे हैं, मान लीजिए कि पूरी धरती से खत्म हो गए, तो वो जो बीज था जिसका हमारी परंपरा में अध्ययन था और उसकी एक समझ थी, वो भी उसके साथ लुप्त हो जाए। वो समझ आयुर्वेद को, वो हमारी खान पान की परंपराओं में हो सकती है, वो ट्रेडिशनल नॉलेज के रूप में हो सकती है, परंपरागत ज्ञान के रूप में हो सकती है, वो सारी समझ जो है लोप हो रही है आगे जाके और हो सकती है, है ना। तो उस समझ के कारण से मानव समाज में विश्वास रहता है, हम कुछ भी खा लेते हैं, जैसे हम जंगल में जाके कोई भी चीज तोड़ के नहीं खाते, आशंका रहती है कि हम इसको खाएंगे पता नहीं क्या होगा इसका, कंदमूल हो तब भी क्योंकि हमको उस कंदमूल के बारे में पता है हम कुछ प्रकार की पत्तियां खाते हैं, हम किस विश्वास में खाते हैं, क्योंकि हमको पता है कि हमारे पिताजी भी खाते थे, हमारे दादा भी खाते थे, हमारे दादा नहीं खाते थे, दूसरे के दादा लोग खाते चले आ गए, है ना। कि किसी इलाके में कोई चीज़ जो है पिछले 200 साल से खा रहे हैं, 1000 साल से खा रहे हैं, तो हमको विश्वास है कि इससे कोई नुकसान नहीं होगा। तो जैसे जैसे ज्ञान कम होता है हमारा, वैसे वैसे विश्वास भी कम होता है, और विश्वास के कम होने से फिर हमको संकट आते हैं, विश्वास के संकट आते हैं। जैसे आज हम बाजार में जाते हैं तो हम आशंकित रहते हैं, हम जो सब्जी खरीदते हैं हमको उसमें भी आशंका रहती है, पता नहीं इसका क्या होगा। हम कोई भी किराने की दुकान से सामान लाते हैं, भले कितना भी अच्छा दिखता है, चमकदार दिखता है, साफ सुथरा दिखता है, लेकिन आशंका रहती है पता नहीं क्या है, ना विश्वास नहीं, क्योंकि उसका अध्ययन नहीं है मानव परंपरा। इसलिए नहीं कि कोई किराने वाला जानबूझ के गड़बड़ी कर रहा है, किराने वाला तो उसको जो मिला है ना, जो उत्पादन करके स्टोर करके विनिमय करके उसका पहुंचा है वही बेचेगा, उसको तो पता नहीं है, उसका तो अध्ययन भी नहीं है, उत्पादन करने वाले का भी अध्ययन नहीं है, उसको तो बीज मिला है वो उत्पादन कर देता है, जो बीज बनाने वाले लोग हैं उनको भी अध्ययन नहीं है,
क्योंकि इसका अध्ययन तभी होता है जब कोई एक मानव समूह या कोई जीव जंतु कोई 10-20 साल या एक जनरेशन दो जनरेशन तक है ना खा लेते हैं। हम लोग औषधियाँ बनाते हैं तो जीव संसार का एक्सपेरिमेंट करते हैं, तो वो एक्सपेरिमेंट एक जनरेशन पर नहीं करते, चूहे भाग 10 जनरेशन पर कर लेते या और भी जिन जानवरों के वो प्रयोग करते हैं उन जानवरों की 7-8-10 जनरेशन तक देख लेते हैं उनमें क्या जेनेटिक चेंज आ रहा है, क्या ब्लड में चेंज आ रहा है, बिहेवियर चेंज आ रहा है, उनके ब्रेन में अंतर आ रहा है, ये सब देख लेते हैं, तब जाके आश्वस्त होकर कोई दवाई जो है बाजार में लाते हैं। और यदि कोई पूरी रिसर्च नहीं होती है तो फिर से रिसर्च की जरूरत होती है। जैसे आज से 30-40 साल पहले जो हम दवाइयों का उपयोग करते थे उनमें से 60-70% दवाइयाँ बाजार से गायब हो गई, क्योंकि बाद में पता लगा ये सब दवाइयाँ नुकसान करती हैं, हमने उसमें से काफ़ी चीज़ें बंद कर दी है ना, अब नई नई चीज़ें आ गई। अभी हो सकता है हम जो उपयोग कर रहे हैं इससे भी अच्छी चीज़ें आ जाएँ, तो ये निरंतर अध्ययन पूर्वक आ रहा है। ये अध्ययन से जो समझ आती है वो समाज की पूंजी बनती है ना, समाज की पूंजी के आधार पर समाज में विश्वास बनता है ना, और ये विश्वास जब परस्परता में विश्वास होता है ना उसके आधार पे एक दूसरे को संप्रेषित होता है। जैसे माता पिता अपनी समझ को अपनी संतानों में संप्रेषित करते हैं है ना, तो उसमें उनमें फिर आपस में विश्वास बनता है। यदि विश्वास की कमी होती है समाज में तो संप्रेषणा नहीं होती है ना, क्योंकि विश्वास की कमी में बातचीत ही नहीं होती आपस में, लोग बातचीत ही नहीं करते। बातचीत कब करते हैं, परस्पर संबंधों में विश्वास होता है। ठीक है, ये समझ में आता है, और कोई इससे जुड़ा हुआ प्रश्न? वो आप मित्र और साथी लिखे हैं और मित्र संबंध और साथी सहयोगी संबंध इसको थोड़ा सा लिखा है, इसके अंदर ही सारे बात इसमें जो साथी सहयोगी लिखा है ये जो है तो स्वामी सेवक संबंधित है। अच्छा, जैसे ये दो तरीके से हमारी परंपरा में भगवान को स्वामी के रूप में स्वीकार है के रूप में हम जिसको स्वीकार करते हैं उसके लिए तन मन धन अर्पण करते हैं, ऐसे ही हम गाते भी जो हमारी जो बहुत सारी प्रार्थनाएं बनी हुई है। तो ये जो स्वामी सेवक संबंध है ये समाज में भी रहता है, उसी को साथी सहयोगी होते हैं। थोड़ा सा सम्मान करने के लिए उसको सहयोगी जी दिया जाता है, जिसको हम सेवक जैसे आपने हम कुछ लोग काम करते हैं है ना किसी स्कूल में, कुछ लोग जो हैं इसके हुनर हैं, तो जो हुनर होता है वो सेवक की सारी जिम्मेदारियों को स्वीकार किया जाता है ना, उसके कपड़े लगते उसके रहने की जगह उसका वेतन आदि है ना उसके सम्मान आदि की उसको चिंता रहती है उसके है ना। तो जितना जितना सेवक को विश्वास रहता है कि जो स्वामी है जो हमारे उसके लिए जो है स्वीकृत है ना उतना उतना सेवक के मन में उसके प्रति विश्वास बनता है, विश्वास बनता है तो विश्वास से श्रद्धा बनती है, श्रद्धा बनती है तो स्नेह बनता है, स्नेह बनता है तो आह्लादन होता है प्रेम बनता है। तो कई ऐसे सेवक होते हैं जो स्वामी के साथ में प्रेम पूर्वक जीते रहते हैं और अपना तन मन धन जो है सब कुछ उस सेवा में समर्पित करते हैं, में कोई हीन भावना नहीं आती। ये हीन भावना जो है तभी आता है जब स्वामी अपने जिम्मेदारी को ठीक से नहीं निर्वाह करता, अपने कर्तव्य को ठीक से निर्वाह नहीं करता है, उस स्थिति में इस संबंध में दूरी आ जाती है।